दोस्तों अगर आपके फ़ोन के स्पीकर से भी आवाज़ बहुत कम आ रहा है, जब आपने नया फ़ोन लिया था तब तो आवाज़ तेज आ रहा था, लेकिन जैसे ही आपका फ़ोन पुराना होते गया आपके फ़ोन से आवाज़ भी बहुत कम आ रहा है, तो भाई इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक करोगे। अगर आप भाई दुकान पर अपने फ़ोन को लेकर जाओगे तो वो आपके फ़ोन के स्पीकर को ही चेंज कर देगा, लेकिन भाई हमारे फ़ोन के अंदर एक ऐसा हिडन सेटिंग्स होता है जिससे कि आप अपने किसी भी फ़ोन के स्पीकर को बूस्ट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, और उसके बाद जो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो पहले से भी तेज आवाज़ करेगा। जैसा आपका फ़ोन नया में आवाज़ कर रहा था उससे भी तेज आवाज़ करेगा। तो कौन सा वो सेटिंग है और कैसे यूज करोगे, वीडियो को स्किप मत करना, ध्यान देखना, ठीक है। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक कर दें। तो चलिए भैया टाइम वेस्ट ये करते हैं, वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं टेक शिवम सोनी यूट्यूब चैनल। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आप किस तरीके से अपने किसी भी फ़ोन के स्पीकर को बूस्ट कैसे करोगे ताकि जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल तेज आवाज़ करे। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है एक्सेसिबिलिटी। डायरेक्टली आपको एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन के अंदर आ जाना है और यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हियरिंग और फिजिकल का। लेकिन जो हियरिंग वाला ऑप्शन है ना 3rd नंबर पर, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको मोनो ऑडियो के नाम से, जो कि हम सभी के फ़ोन में बंद होता है। और इस वजह से क्या होता है कि जब आप नया फ़ोन लेते हो तो आपके फ़ोन में आवाज़ तेज होता है और जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना होते जाता है तो आपके फ़ोन का स्पीकर भी आवाज़ कम करता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको ये सेटिंग्स अपने फ़ोन में ऑन करना है। ऑन करने के बाद नीचे में आपको ऑडियो बैलेंस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको लेफ्ट और राइट, यहाँ पर आपको बीच में करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको ज़्यादा कम नहीं करना है, यहाँ पर आपको बीच में ही रहने देना है और जो मोनो ऑडियो है इसे यहाँ से ऑन कर देना है। इसके बाद क्या होगा कि जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। जैसे नया में आपके फ़ोन का स्पीकर आवाज़ कर रहा था वैसे ही आवाज़ करेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको अपने फ़ोन के स्पीकर को बूस्ट करना है, यानी कि बहुत तेज़ आवाज़ करना है, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर चले आना है और यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में एक छोटा सा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। और कौन सा वो एप्लीकेशन है मैं वीडियो के लास्ट में बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले उस एप्लीकेशन को हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद ये हाफ ही ओपन होगा, ठीक है। जितना मेरे फ़ोन में ओपन हो रहा है उतना आपके फ़ोन में भी ओपन होगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, डायरेक्टली आपको सेटिंग्स पे प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ पर एक सेटिंग्स का आपको ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, ठीक है। डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। ये क्या होगा कि आपके फ़ोन में 60% या फिर 100% पे सेट होगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको 80% कर देना है। 80% करने के बाद डायरेक्टली आपको बैक चले आना है। सबसे पहले आप अपने फ़ोन का वॉल्यूम यहाँ पर 100% कर देना। अब कैसे बूस्ट करोगे वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको मिस्टेक नहीं करना है, अगर आप मिस्टेक करोगे तो आपके फ़ोन का स्पीकर डैमेज भी हो सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको 20% करना है, ठीक है। उसके बाद आप अपने फ़ोन में गाना बजाना। अगर आपके फ़ोन का स्पीकर तेज़ आवाज़ कर रहा है तब तो ठीक है, नहीं तो यहाँ पर डायरेक्टली आप 40% करना, ठीक है। 40% करने के बाद आप अपने फ़ोन में गाना बजाना तो आपके जो फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल तेज़ आवाज़ करेगा। अगर उससे भी ज़्यादा आपको आवाज़ चाहिए तो यहाँ पर डायरेक्टली आप 80% कर देना। इसके बाद जो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना वो 200 गुना तेज हो जाएगा, बिल्कुल डीजे के जैसा आपके फ़ोन का स्पीकर बजेगा। यहाँ पर मैं आपको बजा कर नहीं सुना सकता हूँ क्योंकि यूट्यूब से कुछ कॉपीराइट क्लेम आते हैं म्यूजिक की वजह से, तो यहाँ पर मैं बजा नहीं सकता हूँ। आप अपने फ़ोन में एक बार जरूर ट्राई करना अगर आपके फ़ोन का स्पीकर बहुत कम आवाज़ कर रहा है तो, ठीक है। और ये एप्लीकेशन आपको मिलेगा कैसे, डायरेक्टली आप प्ले स्टोर के अंदर चले आना और यहाँ पर आप सर्च करना गोडेव, ठीक है।
और आपको इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है, जो कि बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है और ये ज़्यादा MB का नहीं है, 4 या 5 MB का है। ठीक है, तो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना जैसे मैंने आपको सेटिंग बताया है वैसे आप अपने फ़ोन में करना। उसके बाद जो आपके फ़ोन का स्पीकर है वो बिल्कुल बूस्ट हो जाएगा और जैसे नया में आवाज़ कर रहा था उससे भी तेज़ आवाज़ करेगा आपके फ़ोन का स्पीकर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट जरूर बताना। आई होप कि आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल सा हो, तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के पास शेयर कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर, तो प्लीज जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।